आज की वीडियो में हम लोग अनबॉक्स करेंगे एक्सरसाइज बाइक जो कि हमने ऑर्डर किया है डिकैथलॉन। तो सबसे पहले हम लोग करेंगे इसकी अनबॉक्सिंग। तो अनबॉक्सिंग करेंगे मामा। का मैनुअल बुक, इसे हम देख के असेंबल करेंगे सब कुछ। इसके अंदर ये इसका हैंडल और है एक और स्टैंड।